हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप के बारे में। कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका उपयोग सूखा खांसी के इलाज में किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, आँखों से पानी आना, छींक और गले में इरिटेशन से राहत देता है। ये कफ सिरप आपको सूखा खांसी में बेहद बहुत महत्वपूर्ण दवा है। यदि आपको खांसी है तो आप उसको 10 ml 3 टाइम पीजिए, यानी 2 ढक्कन 3 टाइम। इसके साथ पानी वानी मत पीजिएगा, क्योंकि इसके पीने के आधा घंटा तक यानी 30 मिनट तक आपको पानी नहीं पीना होगा। उसके बाद आप पानी पीजिएगा, नहीं तो अगर पीजिएगा उससे पहले तो आपको ये दवा फायदा नहीं करेगा। ये दवा सूखा खांसी के लिए अच्छा होता है। यदि आपको इस दवा पी रहे हैं और अगर नहीं ठीक होता है तो इसके साथ एंटीबायोटिक भी खा सकते हैं। तो थैंक यू, आज के इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक।